हेलो अगेन, इट्स मी ट्रैवल गाय। और आप लोग एंजॉय कर रहे हैं खूबसूरत लंदन। गाइस, बारिश के बाद जो है लंदन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। तो गाइस, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आप लोग को मैं मज़ीद बेहतरीन वीडियोस बना के दे सकूँ और आप लोग को खूबसूरत व्यू भी दिखा सकूँ। अच्छा गाइस, बाकी से जो लोग यूके आना चाहते हैं तो काइंडली वो कमेंट कर सकते हैं और मैं इंशाल्लाह उनको कोशिश पूरा बताया करूँगा कि किस तरह से आप लोग सस्ते में आ सकते हैं।